हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। हाँ जी तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे कुछ नए ट्रैक्टर्स की जो कि हमने ऑर्डर किए थे। तो अपने जो मॉडल है वो काफ़ी दूर से आ रहे हैं ट्रक पे, तो उन्हें जो अनलोड करके उनकी अनबॉक्सिंग करनी पड़ेगी। उसी के साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं फोक लिफ्ट, तो काफ़ी लंबे टाइम के बाद आपको ये देखने को मिली होगी। लास्ट टाइम जब इसको चलाया था तो इसमें काफ़ी कमियां थी, तो इस बार जो हमने सारी कमियां इसकी दूर कर दी हैं। ये जो प्रॉपर अपग्रेड हो चुकी है, तो इसकी हेल्प से ही अपने ट्रैक्टर जो है अनलोड करेंगे और उसके बाद अनबॉक्सिंग करेंगे। तो चलिए चलते हैं लोकेशन पे। यहाँ पे तो ट्रक आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पे जगह काफ़ी कम है, तो हमें जो है फ्यूल स्टेशन से लाने पड़ेंगे ट्रैक्टर। तो चलते हैं, ट्रक आने वाला ही होगा। हाँ जी तो दोस्तों, जैसा कि आपने देख लिया है, ट्रैक्टर्स की अनबॉक्सिंग हो चुकी है। तो हमने ऑर्डर किए थे 3 न्यू हॉलैंड। ये जो ट्रैक्टर हैं ये हमने सेल के लिए रेडी करने हैं, इनका ऑर्डर आया हुआ है, तो जल्दी इस पर भी काम करेंगे। उसी के साथ अपनी जो फोर्क लिफ्ट है उसकी भी टेस्टिंग हो चुकी है। तो वैसे तो परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है, टर्निंग एंगल वगैरह ओके है। बस इसके ना स्पीड में थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि फोर्क लिफ्ट की स्पीड जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा हमें चाहिए नहीं, यानी नॉर्मली फोर्क लिफ्ट जो होती है वो काफ़ी स्लो वर्क करती है, क्योंकि अगर इसकी स्पीड ज़्यादा होगी तो जो भी चीज़ इस पर उठाएंगे वो जल्दी गिर जाएगी। तो आगे जो है इसको अपग्रेड करते हैं, इसकी जो है स्पीड थोड़ी सी कम करेंगे। फिलहाल अभी जो है न्यू हॉलैंड उठाने की कोशिश करते हैं इससे कि उठा पाती है या नहीं। वैसे तो उठा लेगी, लेकिन देखना पड़ेगा कि इसके नीचे जगह है उठाने के लिए या नहीं। तो दोस्तों हॉलैंड उठाने की कोशिश तो की है। फिलहाल अभी जो है अंधेरा हो चुका है, हम जो है लाइट्स ऑन कर देते हैं।
तो इस तरह तो ये नहीं उठा पाएगी इसको। इसका एक प्लेटफॉर्म होता है, उसके ऊपर ट्रैक्टर को रख के फिर उठाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों हमने जो है ट्रैक्टर के नीचे एक फ्रेम रख दिया, तो अभी जो है फ्रेम के साथ इसको उठाने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों फ्रेम के साथ ट्रैक्टर को तो उठा लिया है, लेकिन ट्रैक्टर का बैलेंस जो है वो आउट हो चुका है। अगर यहाँ से हमने मशीन को मूव किया तो उम्मीद है कि ट्रैक्टर गिर जाएगा, बाकी देख लेते हैं। इसमें ये भी दिक्कत है, इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा है। ये एक बड़ी प्रॉब्लम है जिसकी मैं बात कर रहा था। अगर यहाँ पे इसकी स्पीड कम होती तो उम्मीद थी कि ट्रैक्टर नहीं गिरता नीचे। और उसी के साथ ये जो फ्रंट पे इसके 2 डंडे हैं, ये भी थोड़े से लंबे करने पड़ेंगे, क्योंकि इन डंडों की हाइट थोड़ी सी कम है, जिस वजह से ये प्रॉपर उठा नहीं पा रही ट्रैक्टर्स को। ठीक है, तो ये छोटे छोटे अपग्रेड हैं, ये हम कर लेंगे इसमें। बाकी ट्रैक्टर्स की अनबॉक्सिंग हो चुकी है, जल्दी जो है इनको मॉडिफाई करेंगे। तो ये वीडियो यहीं तक थी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।